परिवार का पालन पालन करता है। तो इस देश के आप मालिक हैं, आप ही के उपजाने से, आप ही के द्वारा फसल आने से महोदय का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कि अगर इसकी व्यवस्था या तो सरकार के द्वारा या कोई संस्था के द्वारा हो जाए, कोल्ड स्टोरेज सब का इंतजाम हो जाए, तो ये समस्या से हम लोगों को निजात मिलेगा और किसानों की आय जो है बहुत बढ़ जाएगी। एक वाइस चांसलर के का जो प्रयास है बहुत ही सराहनीय है। मैं उनकी भूरी भूरी प्रशंसा करता हूँ कि आपने पूरे विश्वविद्यालय को इतना स्वच्छ